मधुमक्खियों के छत्ते में कौन ही हाथ डालेगा। अब कोई हाथ ही नहीं डाल सकता तो मुंह तो दूर की बात है। लेकिन एक ऐसी बाज की प्रजाति है जो कि मधुमक्खियों के छत्ते में मुंह मार के मधुमक्खियों का लावा बड़े आराम से खा लेती है। जी हाँ गाइस, अब ठीक सुन रहे हैं। उस प्रजाति का नाम है हनी बजार्ड। पर सवाल यह उठता है कि मधुमक्खियां क्या इस बाज को डंक नहीं मारती? जी हां, मारती हैं। पर इस बाज के पंखों की बनावट और इसके अंदर भरा हुआ केमिकल कुछ खास तरीके का होता है, जिसकी वजह से मधुमक्खियों के काटने का इन पर कोई असर होता ही नहीं है। इसी वजह से इन्हें हनी बजार्ड कहा जाता है। गाइस, क्या इसके पहले तक ये इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको पता था? और अगर नहीं पता था तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलता है अगली वीडियो में।